रही एशिया की क्लीनेस्ट रिवर उमनॉट एंड विदाउट एनी डाउट ये भी हमारे अपने भारत में है। ये नदी मेघालय में एक जगह है डॉकी, वहाँ देखी जा सकती है। उमनॉट रिवर इतनी साफ है कि एक इल्यूजन क्रिएट करती है जैसे कि बोट हवा में तैर रही हो। नदी का बॉटम भी आप इतना क्लियरली देख सकते हो। ये एक बहुत ही अमेजिंग बोटिंग एक्सपीरियंस है जो मुझे लगता है किसी को मिस नहीं करना चाहिए। इट्स अ पैराडाइज फॉर नेचर लवर्स। इस रिवर में बोटिंग करते करते हमारी नेबरिंग कंट्री बांग्लादेश को भी देखा जा सकता है। हमारे मेघालय में एशिया की क्लीनेस्ट रिवर है।